हो जाएगा। ओ भाई साहब, लास्ट वाला देखो इधर तो सही था, इसको थोड़ा और अंदर कर। और गंजा तो क्या हो गया है? बड़ी एग्जैक्ट नहीं दिखा रहा है यहाँ। टेम्परेचर ऑब्वियसली ऑलमोस्ट से कम है, 18 डिग्री का टेम्परेचर है लगा। सो फाइनली हम लोग अपने कैंपिंग स्पॉट पे पहुंच चुके हैं। बहुत ही बढ़िया नज़ारा है यहाँ पर। ये जो स्पॉट है, मतलब ये पहाड़ की चोटी है जिसको 0 पॉइंट कहा जाता है। ये है वो। इस तरफ पूरी ढलान है, उस तरफ ढलान, इस तरफ पूरी वैली दिखाई दे रही है, बहुत शानदार। और मौसम भी ऐसा है कि कभी भी बारिश हो जाएगी, क्यों, है ना? हाँ हाँ, चलो फिर टेंट पिच करते हैं फटाफट, कर ही लेते हैं यहाँ पर, क्या क्योंकि रात भी काफ़ी होने वाली है ना। हाँ हाँ, तो निकालो इनको, साइड करते हैं यहाँ पे। लो हम टेंट लगा देते हैं, तुम सामान साइड कर लो। आ जाओ गिरी भाई। वैसे आग जलाने की लकड़ियाँ मिलेंगी क्या यहाँ पे गिर भाई? गिरी गिरी? हाँ हाँ, मिल जाएंगी। गिरी भी मिलेंगी या फिर तोड़नी पड़ेंगी? हैं? मिल जाएंगी? जलाएंगे आग फिर आज? हाँ हाँ, गिरी भाई को पूछ लो पहले, जलाई कि नहीं करके। नहीं, जलाने को तो जला सकते हैं, बट मिलनी चाहिए ना लकड़ियाँ, मेन वो है। ये ज़्यादा ढलाने इस साइड, थोड़ा उधर को कर, पीछे को। किस साइड को? पीछे हल्का सा। इधर को? रात को सोते टाइम कमर दर्द हो जाएगी फिर। इस साइड को? हाँ हाँ, थोड़ा सा पीछे कर इसको, खींच। ठीक है, हाँ आप सही है। फिर खिसका लेंगे बाद में, ऐसा कुछ नहीं। हाँ हाँ, उसके बाद, क्योंकि यहाँ ढलान ज़्यादा है ना, थोड़ा सपाट पीछे वाला एरिया है। ये देख, लास्ट टाइम की पॉलिथीन पड़ी अंदर, लेके जाना है इसको घर, फेंक, यहीं पे मत फेंक देना भाई। अच्छा, मैं आप लोग को बताना भूल गया, मिलवाना भूल गया भाई से। इसका नाम है गिरजेश, करेक्ट ना? गिरजेश बिस्ट है। गिरजेश बिस्ट है नाम इसका, गिरी करके इसका जो है पेट नेम है। तो हमारे साथ आज रात ये भी रहेगा यहीं पे। पहला टाइम है ना? पहले, इससे पहले कभी कैंपिंग की है? जोर से बोल, जोर से। ना ना, नहीं की ना? ना ना। चल बढ़िया, गुड। अब करेगा। डर तो नहीं लगा? ना ना। हर चीज़ का जवाब नाना ही देगा? ना ना। लगाओ। पीछे खींचना इसको, ये फंस गया यहाँ पे। सो गाइस, हमारा टेंट तो लग ही गया है, बस साइड साइड के जो गाय रोप होते हैं वो लगाएंगे डाल दे। और सामान अंदर रख देंगे बस, फिर आराम से टार्प लगाया जाएगा। पहले मैट्रेस डाल दो, उसके बाद करते हैं। ये वाला टेंट दिखता बहुत बढ़िया, जो भी कहो, है ना रोहित? हाँ बढ़िया दिखता है, क्योंकि येलो येलो है ना, कलर बहुत, मतलब एकदम अलग ही दिखता है बाकी जगह के मुकाबले, पूरा ग्रीन ग्रीन। अबे पहले मैट दे दो, हाँ दो। अब सामान दे दो मेरे को एक एक करके। बारिश होने लगी क्या? ना ना,
अबे हाँ, नहीं हो रही, अरे हो रही है। छींटे पड़ रहे हैं। हाँ हाँ, अंदर फील हो रहा है मेरे को। लो, चींटे पड़ रही है, देखा, लो डालो पड़ने सामान। लग गए। जल्दी करो यार, सामान डालो अंदर, भीग जाए पता चला तार पे सामान। लगा दे रहे थे भाई फटाफट। टाप भी लगाते हैं, हाँ। तू सामान दे, टाप खोल, तू टाप खोल, इसमें है ना। बैग में। ये ले। भाई एकदम कितना भयंकर अंधेरा हो गया। टाइम क्या हो रहा है वैसे, चेक करना टाइम। टाइम बज गया 6:30। 6:30 का लग रहा था कोई देख के। 7:30 8 बज रहे, पूरा अंधेरा हो गया इस साइड। जल्दी कर, हल्की, बहुत हल्की छींटें गिर रही वैसे अभी। भाई गिरी, तेरे को दिखाता हूँ क्या कैसे लगता है। ये देख, सबसे ये वाला नीचे रहेगा, देन ये तेरे पास आएगा। ले, ये जो कीड़ों की आवाज़ आ रही है ना, ये दिमाग खराब कर देती है यार। रात भर तो नहीं चलते, बारिश के बाद एक बार बंद हो जाते हो। पिछली बार हम लोग गए थे एक जगह पे, ये तो थोड़ी दूर से है, वो लगभग मान के चल कि वो 10 मीटर दूर से आवाज़ आ रही थी, और इतनी तेज आवाज़ थी वो। इनको भगा सकता है तो गिरी भाई भगा सकते हैं। है कोई मंत्र गिरी? ले गिरी, इसको पकड़ना, मैं साइड से तब तक बांध दूंगा। इसका सेंटर पॉइंट ढूंढना रोहित। तगड़ी वाली नोट बंदी हुई है यार यहाँ पे। गिरी भाई क्या पियोगे, चाय या कॉफी, बताओ। गिरी भाई को शर्म आ रही है। क्या पीता है, कॉफी पीता है भाई? क्या चाय पियोगे कॉफी पियोगे? चाय का शौकीन है, चाय का ही शौकीन है। पहाड़ी आदमी चाय का शौकीन ही होते हैं। हाँ। अबे यार चाय तो बनेगी नहीं, अब छोड़ दो, अब रहने दो, गैस तो जल नहीं रही है। क्या करेंगे फिर अब? अब रहने दो, छोड़ दो, अब नहीं यार बिना पियेंगे। चाय पिए तो तेरे को रहने नहीं दूंगा। रहने दो, अब जल तो नहीं रही है। अरे बनाएंगे यार चाय, तो टेंशन भी ले रहा। देख हमारे पास क्या है अभी, हमारे पास लाइटर भी है, देख इससे बनाएंगे हम चाय, चल ले। ठीक है, ठीक है। तब तक ये चलिए। चला। हाँ। भाई हम लोग चाय बना रहे थे और मैं गया तो लकड़ी ढूंढने के लिए, लकड़ियां तो मिली नहीं, लेकिन बारिश इतनी भयंकर हुई कि आते आते भीग गए। और अभी आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, आवाज लेकिन जरूर आ रही होगी कि बहुत तेज बारिश हो रही है। इसको पहले हमने बहुत ऊंचा किया था, उसको भी नीचे कर दिया, क्योंकि हवा से बारिश अंदर आ रही थी पूरी की पूरी। और हमारी चाय पूरी बन के रेडी है, लेकिन पहले हमें थोड़ा टेंट को और अच्छे से सेटअप करना है ताकि बारिश अंदर को ना आए, उसके बाद ही तसल्ली से चाय पी पाएंगे। क्यों? और ऐसे वाले में बाहर भी जाके कैसे करें, वो सेट बंदा कैसे करें? अरे जमा हो रहा है ना यहाँ पे, पानी जमा हो रहा है पूरा, इसको कसना पड़ेगा। इसके जो वो है डाई रोप्स हैं, वो पूरे के पूरे कस के बाहर करने पड़ेंगे। इतनी तेज बारिश हुई कि हमारा जो टाप है पूरा ढह गया। अभी गिरी और रोहित लगे हुए हैं सेट करने में। बारिश का वैसे अलर्ट तो था एकदम एक्सट्रीम रेन का। हो जाएगा। ओ भाई साहब,
यहाँ पर भी जो है पूरा का पूरा पानी अंदर आ गया क्योंकि आपस में टच हो रहा था। इतनी हालत ख़राब हो गई है, मैं बता रहा हूँ। हम लगभग आधे घंटे से ज़्यादा से लगे पड़े हैं बाहर। ये कभी टार्प यहाँ से इधर को कर रहे हैं, वहाँ से उधर कर रहे हैं, किसी ना किसी तरह जुगाड़ कर रहे हैं कि पूरा टेंट कवर हो जाए या फिर हमको थोड़ा सा आगे स्पेस एक्स्ट्रा मिल जाए। और उस चक्कर में मैं और इवन रोहित और गिरी तीनों गीले हो गए। दोनों तो बाहर बैठे हुए हैं ताकि थोड़ा पानी टपक जाए इनसे। रोहित सबसे ज़्यादा गीला हो गया। तो ये सब करने के बाद भी हमारा जो टाप है वो चूरा है बहुत जगह से, और पता नहीं कैसे कटेगी रात, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा। क्योंकि काफ़ी जगह, सबसे पहले तो टेंट का जो नीचे क्या कहते हैं इसको, ग्राउंड शीट, यहाँ से पानी ऊपर आ गया है और ग्राउंड शीट पूरी गीली है। पता नहीं ये रात कैसे कटेगी भाई। अब बहुत लंबी रात होने वाली रोहित, बहुत लंबी, बहुत ही लंबी पानी रात। भी आने लग गया बंदा। पानी जगह जगह से पानी छूने लग गया। ये देखो, ये वाला पोर्शन पूरा का पूरा टाप से पानी यहाँ पर आ रहा है और ये इसके ऊपर जमा है। और इससे ज़्यादा हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं क्योंकि बाहर बहुत तेज़ बारिश है। अब जाके पता नहीं क्या क्या हम करें क्या नहीं करें, समझ में भी नहीं आ रहा है। तो हम सिर्फ वेट कर सकते हैं कि बारिश हल्की कम हो तो फिर कुछ अलग सेटअप करें जिससे थोड़ा सा ईजी हो जाए हमारे लिए। फिलहाल के लिए ऐसा करते हैं, चाय पीते हैं, फिर सोचेंगे आगे का। हाँ, फिर से चाय गरम, मतलब हम लोग ये तीसरी बार चाय गरम कर रहे हैं भाई। क्योंकि जैसे ही हम चाय पीने का सोच रहे हैं कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है कि भाई यहाँ से बारिश आ रही है, ये वाला ये दोनों वॉल में से तो पानी बहुत टपक रहा है। टपक तो नहीं रहा, साइड साइड में से ये हो गया ना, हॉस्टल वगैरह मिलते हैं। हाँ वो आपस में चिपक गया है। पानी का वो दिख रहा है। गीला है यहाँ से, गीला अच्छा पूरा भीग गया। कोई बात नहीं भाई, चाय पियेंगे और ऐश काटेंगे, मौज काटेंगे बिल्कुल। इसके बाद बनाएंगे एकदम बढ़िया वाला, क्या बनाएंगे, फ्राइड राइस। फ्राइड राइस। उसके बाद तो एक बार नींद आ गई, फिर क्या पता चलता है क्या बारिश हो, क्या तूफान, क्या बर्फ, क्या बाग। देख लो कितनी तेज हो रही है, और तेज हो रही है। बहुत दिन थे यार, ऐसे में अंधेरे में दिख नहीं रही, लाइट मार के पता चल रहा है कि एक्चुअल में कितनी तेज है बारिश। पानी भर गया है। कोई पी लेगा भाई। लिया ये देखिए, हाँ कितना भयंकर बारिश। इससे हाँ उसमें आती क्यों लगा रहा हूँ? अरे ध्यान ही नहीं रहा कि बेवकूफ मैं यार, इतना बहुत भयंकर चला, एकदम से बदबू आई हल्की से चलने की। करी हुई बारिश है, रुकने का नाम नहीं लिया बार। वैसे कल का हाई अलर्ट बताया गया है, जो स्कूल के बच्चे उनकी भी छुट्टी है, डीएम ने छुट्टी अनाउंस की हुई है। तो आप सोच सकते हैं कि किस लेवल की बारिश होगी। और भाई की भी छुट्टी है कल। छुट्टी है, पक्की बात है। बाहर आ गए कि इस बार हमने अपना जो यूजुअल स्टाइल होता है, तरीका होता है, जैसे हम लगाते हैं हर बार, हमने वैसे ही लगाया क्योंकि सबसे बेस्ट तरीका है ये। इससे क्या रहता है, अगर इस साइड से दिखाऊं मैं आपको, दिखाना रोहित, टॉर्च मार थोड़ा, ये पूरा कवर हो गया। अब इसमें जितना पानी आएगा साइड से पूरा बहते हुए निकल जाएगा, और पीछे की तरफ काफ़ी गैप है तो वहाँ से पानी जाने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर है। अब थोड़ा इसको और ठोकते हैं, थोड़ा अच्छे से करते हैं। और यहाँ पर क्या है ना, बिना जूते के इसको लगाने में बड़ा मुश्किल है, निकल जा रहा है, मिट्टी गीली हो रही है, निकल जा रहा है। इसीलिए हमको एक बार फिर से सब जगह से अच्छे से टाइट रखना पड़ेगा इसको। इधर लाना, ये वाला तो देखा निकल गया, बहुत इजीली निकल जा रहा है। अच्छे से इसको खींच के उसके बाद पत्थर से मारना है, तब जाके इसका कुछ काम बनेगा। यार तो यहाँ नीचे ज़मीन पे भी बहुत पत्थर है। इसको लगाने का तरीका ऐसे है, आपको इसको इस एंगल में 40 डिग्री के एंगल में इसको अंदर डालना होता है। ऐसे डालेंगे तो बहुत इजीली निकल जाएगा। सेट है। अब एक बार ये लास्ट वाला देख लेते हैं, ये
चलो तो सही था, इसको थोड़ा और अंदर कर और ये लगाना भाई। हाँ ये भी ढीला एकदम बना रहे हैं। हो गया। अब माइका लाल एक बूंद घुस के दिखा दे पानी के अंदर। साले। हाथ धो लेते हैं इसी पे। बस भाई हो गया, अब नहीं निकलना बाहर। हो गया जितना होना था, जितना काम करना था। हाथ भी जल गया है। हो गया रे, आ जाओ, चलिए अंदर आप। अपना गिरी भाई, गिरी भाई कैसा लग रहा है? बढ़िया लग रहा है। बढ़िया लग रहा है, मस्त, मजे ही आ गए, मजे ही मजे। भाई बहुत मुश्किल से जुगाड़ हुआ है लकड़ियों का। एक्चुअल में यहाँ से थोड़ी सी दूरी पे एक घर है, मतलब गौशाला टाइप की किसी का छप्पर है वो, उनसे जो है लकड़ियाँ मांग के लेके आए ये दो। तो उन्होंने थोड़ी सी लकड़ियाँ दे दी हमें। बाकी हमारे पास ये हमारा हथियार, इससे जलाएंगे हम आग। थोड़ी गीली भी होगी तो भी जल जाएगी। ये लो। तो क्या है, अगस्त सितंबर ये ठंडा इतना भयंकर हो रहा है। आज तारीख है 2 सितंबर और ऐसा लग रहा है, ऐसा फील हो रहा है जैसे ये चल रहा हो नवंबर दिसंबर। शायद इसलिए क्योंकि हल्की हल्की हवा चल रही है और हम लोग गीले भी हो रहे हैं हल्के हल्के। ये जो आग के पास बैठे हुए हैं ना हम लोग, ऐसा मतलब राहत मिल रही है ना भाई। गंजा हूँ। तो क्या हो गया, आग तेरे को फिर भी गर्मी देगी, तू गंजा है तो। थोड़ा आग सेकेंगे उसके बाद बनाएंगे खाना। कोहरा लगा हुआ है तो दिखाई भी नहीं दे रहा, आसमान में बादल है ही नहीं है, बट होंगे क्योंकि छींटे पड़ रहे हैं अभी भी, मतलब गिनती के छींटे हैं वो, हल्की फुल्की, बहुत हल्की। वैसे आप लोग को बताऊं, कायदे से तो हमें अंदर बैठ के खाना बनाना चाहिए था इस टाइम पे, क्योंकि जैसा मौसम हो रहा है। बट हमारे पास थी आग, इसलिए हमने सोचा कि बाहर आग सेकते हुए जो है खाना बनाया जाए। और कपड़े भी इसी बहाने हमारे सूख गए, इनको इसमें डालेंगे ना, इसके बाद इसमें धोएंगे। एंड बाय द वे वी हैव अपग्रेडेड आवर नाइफ। पहले हमारे पास बड़ी चिंदी सी नाइफ थी, अब हमारे पास देखो, वैसे इससे भी बड़ा एक और है, 2 नाइफ है हमारे पास अब, एकदम घातक वाले हथियार। तू तो बिल्कुल आग के ऊपर ही बैठा हुआ है, तो तेरे को सबसे ज्यादा ठंडी लग रही है नहीं? मैं भीगा हूँ ना पूरा। तो भीगा भी है। ले अब इसको धो ले, उसके बाद फटाफट ऐसा मतलब धड़ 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 करके शॉपिंग करेंगे ना। मारो। धुआं भयंकर हो रहा है, बट कोई बात नहीं, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज हम कर लेंगे। जहाँ पे आग चाहिए वहाँ धुआं तो होगा। फूक मारो यार, धुआं पूरा मेरी तरफ आ रहा है। अरे मुझे लग रहा था, अब तुम्हें लग नहीं रहा। बारिश आ रही। बारिश आ गई भाई, ऐसा ना हो एकदम तेज बारिश हो, हमको लेके भागना पड़े सब अंदर। तेल इतना ही है, ये हो गया पूरा। ये है
खड़ा मसाला। खड़े मसाले के नाम पे एक पत्ता है ये सूखा। ये भी सही है, डाल दो इतने ही। और हो रहा है ठंडा, नहीं हो रहा ना, मजा आ रहा है। यार क्या हो रहा है इसको भी यार, जल्दी में साला। गिरी जला देगा भाई। सही फूक मार दे रहा है यार ये वो। हैं? अरे भाई मैंने लाल मिर्च भौंका दी एकदम। अंधेरे में मेरे को दिखा नहीं कौन क्या डाल रहा बढ़िया हूँ। बढ़िया। क्या बढ़िया है। वैसे तो चावल भी तो डलेंगे इसमें, नहीं होता कुछ। तो बारिश भी नहीं होगी। आगे करो तो। किस बात की सजा मिल रही है मुझे भगवान, ये सारे धुआं मेरी तरफ आ रहा है यार। बारिश अलग होगी। बड़ी मुश्किल से तो हम लोग सूखे थे, बारिश फिर से स्टार्ट होगी। भाई तेज होने लगी है, भागे अंदर है ना खाना भाई, फिर भीग जाएंगे साला। ये देखना, सूखते भी है भीगते भी है हम। क्या करना? तेज होगी ना बेटा, फिर सूखने का मौका नहीं मिलेगा क्योंकि आग भी बुझ जाएगी। बारिश रुक गई ना फिर से। भाई हमारे साथ यही हो रहा है। हमने आग जलाई थी, बढ़िया बैठे थे, मस्त खाना बना रहे थे वहां पर, और फिर बारिश वापस स्टार्ट हो गई। हम फटाफट लेके भागे अंदर, अब सेटल हो गए यहाँ पे, और फिर बारिश फिर रुक गई। फिर होने लगी। हो रही है, मतलब यही हो रहा है। इससे बढ़िया ये है कि यहीं बैठे रहो साहब, यहीं से एंजॉय करो बारिश भाई। कोई आग उग नहीं, सूख गया ना तो पूरा। हाँ तो सूख गया मैं पूरा। अभी सूखा, हम सब सूख गए हैं। अब मतलब नहीं आग सेकने का, आराम से बैठो अंदर, खाना भी पक गया। 2 मिनट और लगेगा, पक गया। और होने लगी ना बारिश और तेज। हाँ बीरबल की खिचड़ी है ना। अभी तक का हमने जितना खाना बनाया होगा, जो जो बनाया होगा, उसमें से सबसे नीचे इसको ही रखा जाएगा। ठीक है, मतलब पेट भरने लायक। पेट ही भरने हैं और क्या। नमक डालना है। और मैं कह रहा हूँ, देख लेना बारिश का सीन ऐसा रहेगा, अभी हो रही है, रात को पता रुक जाए, सुबह 4-5 बजे के बाद होगी, और ये हमारे निकलने तक भी होगी। ये मैं भी कह रहा हूँ, सुबह देख लेना। तो जैसा भी था हमारा खाना, हम लोगों ने खा लिया है, और हम एक बार बाहर जाके भी आ गए हैं, तो इसके बाद हमने बाहर भी नहीं आना। अब सोते हैं, क्या करना है वरना। इसको क्लोज करना है यार, लेकिन इसकी थोड़ा सा स्टूल वगैरह अंदर करना पड़ेगा हमें। तो एक आध सामान अंदर करते हैं और उसके बाद सो जाते हैं। हाँ बस बस ठीक है, सही है। वैसे अब हमारा जो टाप है बहुत बढ़िया तरीके से लग चुका है, कहीं पानी नहीं आएगा रात को, ही मैं कह दे रहा हूँ। अभी तो कह रहा हूँ, ऐसे देखा जाएगा बाकी रात का। चलो मिलते कल सुबह, गुड नाइट। ओके, गुड नाइट। गुड नाइट।
गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह के लगभग 8:30 बज गए हैं। पूरी रात बारिश हुई है कंटिन्यूस एक ही स्पीड में, और इवन हवा भी चल रही थी। टेंट में हमारे पानी तो नहीं आया कहीं से भी। ग्राउंड शीट जो गीली हुई थी कल रात को वही गीली है। हवा भी चलने लगी है। मैं बाहर गया था अभी, एक बारिश बिल्कुल तिरछी हो रही है। भाई हिम्मत नहीं हो रही कि बाहर निकलें और फिर कुछ काम भी करें। अंदर बैठे बैठे ही चाय बनाओ और उसके बाद यहीं से रेनकोट पहनो। पहले टेंट खोलेंगे, उसके बाद सोचेंगे कार खोलने का, है ना। आप खोलते ही पैक करते ही सीधे भागेंगे रेनकोट पहन के, अदरवाइज होना नहीं है कुछ। ठंडा तो है। टेम्परेचर कितना हो रखा होगा यहाँ पे अभी? होगा मेरे ख्याल से इस टाइम पर लगभग 17-18 का तो होगा, है ना। देखता हूँ 17 तो अल्मोड़ा का दिखा रहा है। अल्मोड़ा में ही 17 है। अगर माई लोकेशन ये ना, अगर अल्मोड़ा में ही 17 है तो फिर यहाँ कितना होगा? अठारह। अल्मोड़ा में जो कम है, यहाँ ज़्यादा है। बड़ी एग्जैक्ट नहीं दिखा रहा है यहाँ टेम्परेचर। ऑब्वियसली अल्मोड़ा से कम है। 18 डिग्री का टेम्परेचर है। लगातार बारिश दिखा रहा है, लगातार पूरे दिन बारिश है यार। कल तक क्या, यहाँ तो अगले एक हफ्ते तक बारिश दिखा रहा है। जाएंगे कैसे आप? जाएंगे तो जैसे मर्जी, जाना ही तो पड़ेगा ही। बाहर का मौसम देखो ना फिर। पानी की बहुत हल्की हल्की बूंदे हैं, मतलब हल्की वाला भी नहीं बोलेंगे वैसे होने को ना। ऐसे एकदम बिल्कुल पतली जो बूंदे होती है ना, वो गिर रही हैं और वो हवा के साथ में ऐसे बह रही है। तो जो ये धुंध दिख रहा है, ये इसी धुंध में मतलब एक तरह से पानी भी मिक्स है। आजा अंदर, आजा रोहित, अंदर आ। आप कुछ नहीं, अंदर आ जल्दी आ। मैं अभी कुछ शॉर्ट्स लेने के लिए आया था बाहर की तरफ, और इतना क्रेजी वेदर हो रखा है, इतनी ठंड लग रही है यहाँ पे। और इसके अलावा मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि हमारे जितने भी वीडियोस रहते हैं प्लीज़ उनको लाइक करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप, और लोगों को शेयर भी करें हमारी वीडियोस, ताकि हमारी थोड़ी रीच बढ़े, हम थोड़ा सा प्रेरित हो पाएँ और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए, और अच्छी जगह पे जाने के लिए, और बढ़िया कंटेंट लेके आने के लिए आप लोगों के लिए। सो हमारी वीडियो शेयर करें, और हम आपको और भी अच्छा कंटेंट लेके आएंगे इन नियर फ्यूचर, और भी बहुत बेहतरीन जगह दिखाएंगे। अगर कोई ट्रैक्स ओपन होते हैं हम ट्रैक में भी जाएंगे। अभी तो काफ़ी टाइम है क्योंकि ट्रैक ओपन होने में, आजकल सारे ट्रैक बंद हैं, कहीं जा भी नहीं सकते। पीछे की तरफ अभी ऐसा व्यू दिख रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, पूरा धुंध ही धुंध हर जगह। जिस टाइम हम आए थे रोहित बोल रहा था कि इस पेड़ के नीचे करना है कैंपिंग। बहुत अच्छा स्पॉट है, बट लाइटनिंग का खतरा रहता है हमेशा अगर आप पेड़ के नीचे करेंगे कैंपिंग। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कभी भी किसी भी पेड़ के नीचे कैंपिंग ना करें।
इससे बेटर है कि आप खुले मैदान में चाहे अपना टेंट लगाएं, बट नहीं, किसी भी पेड़ के नीचे नहीं। चलो टेंट पैक करते हैं फटाफट और निकलते हैं यहाँ से। करते हैं शुरू। हाँ हाँ, करो करो, चलो चलो चलो। भयंकर यार, जब तक हम लोग टेंट के अंदर थे तब मेरे को लग नहीं रहा इतनी बारिश थी, लेकिन अब भयंकर इतनी तेज बारिश। यार इसको लेना उधर को रिश्ता देते हैं यार, एक तो बारिश में ज़्यादा हड़बड़ तबड़ हो जाता है। या फिर शायद हम टेंट के अंदर थे तो हमको लग नहीं रहा होगा, अभी पता चल रहा है इस बारिश के पीछे से। आज तो भैया हालत की खराब होनी है अभी तो। और अभी तो हम टेंट के अंदर थे, अभी तो हम खुले मैदान में खुली सड़कों पे होंगे, बाइक के ऊपर। अंदर जा रहा है यार मेरे गर्दन के वहाँ से। ठीक है, निकल के सारे।